V3 जो है इसका अनीश भाई का है, तो इसका आज रिव्यू करना है मेरे को। तो जाके चेक करना है कितना टॉप एंड है, कितना गियर पर गियर जाती है, क्योंकि ये अभी तक टॉप स्पीड उठाया नहीं है। 8000 RR है, सिर्फ ऊपर से V3 का बॉडी है। अच्छा अच्छा ऊपर से V3 का किट लगा हुआ है। अच्छा, इंजन उसका वही 1000 हाँ, RR का मिलेगा तेरे सिर्फ को। किट लगा दिया क्या? ठीक Two है। beauties in one frame। अपनी फायरफ्लाई, और यहाँ पर क्या नाम दिया उसका? जायरा। जायरा। बाबा क्यों रे, गर्लफ्रेंड मुस्लिम थी क्या? इसका मतलब होता है भाई, क्या है gift मतलब? of God। लिफ्ट ऑफ गॉड, गिफ्ट ऑफ गॉड। गिफ्ट ऑफ गॉड। ओके, तो चलो मैं चला ब्लॉग करने। टाटा, अब तुम जाओ घर पापा को लेके। टाटा। सो गाइज, वेलकम बैक टू द चैनल एंड यू आर वाचिंग द फायरफ्लाई किड। सो आई गेस आप लोग व्लॉग्स एंजॉय कर रहे होंगे। तो आज अपने पास अगेन जापानीज़ ब्यूटी R15 है। आज बोल सकते हो इसका पर गियर क्या है नहीं है, आज आपको सब पता चलने वाला है मेरे चैनल पे, बिकॉज मैंने कभी ट्राई किया नहीं है। ठीक है, स्पोर्ट्स बाइक है तो इसका पोस्चर जो है एग्रेसिव है, और मैं ऑलमोस्ट 6 फीट का हूँ, तो बहुत बैक पेन होता है, इसलिए मैं ज़्यादा चलाता नहीं हूँ। ऊपर से रिस्ट मेरा देखो, हाथ पूरा लाल हो गया। जस्ट थोड़ा सा हार्डली 2 किलोमीटर चलाया हूँगा गाड़ी, और हाथ ऑलरेडी लाल और पीठ दर्द हो रहा है। ठीक है, तो जो भी हो वो सब छोड़ो, आज का ब्लॉग यहीं से स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अभी तेल भरा, 2 कांटा दिखाया, अभी 1 कांटा ब्लिंक में आ गया। वाह नाइस। ये मतलब फ्यूल गेज वाला प्रॉब्लम सब गाड़ियों में लग रहा है। ये देखो अभी 2 है, अभी थोड़ी देर आगे ब्लिंक हो रहा था। तो चलिए छोड़िए ये सब, तो शुरू करते हैं। चलिए, तो फर्स्ट गियर दे के स्टार्ट करता हूँ। 48 फर्स्ट गियर, सेकेंड गियर 71, थर्ड गियर 97, और ये फोर्थ गियर लगाते हुए 115। तो फिफ्थ गियर लगा दिया है, 120 अप जा रही है गाड़ी। वन 37 है फिफ्थ गियर टॉप स्पीड, और ये 6th गियर लगाते हुए 140 जाने में बहुत स्ट्रगल कर रही है, जो भी बोलो। आई गेस विंड ड्रैग बहुत है आज मेरे इस तरफ से। टच की अभी, लेकिन बहुत देरी लग रहा है जाने में। वन 40, 143, 44, 45, 46। अगर कोई कॉल में है तो कॉल काट दो, सुन नहीं पा रहा मैं कुछ।
अरे बाप भाई, कमर दर्द हो गया मेरा, इतना झुकना पड़ता है इसमें। भाई पीठ दर्द हो गई मेरी। ओ भाई साहब, आई गेस 145 और 6 वैसा कुछ देखा आई गेस, मेरे को याद नहीं आ रहा अभी। भाई भाई पीठ दर्द हो गया मेरा। ओ भाई, मैं एक चीज़ सजेस्ट करूँगा, अगर कोई V3 लेना चाह रहे हो और ऑलमोस्ट 6 फीट के होने वाले हो, तो भाई प्लीज़ मत लो, बहुत कष्ट होने वाला है यार। मेरा इतने में जस्ट हार्डली कितना किलोमीटर चलाऊँगा, 20 था, 8 किलोमीटर पकड़ो, 8.4 किलोमीटर चलाया अभी तक मैंने गाड़ी। भाई पीठ दर्द हो गई मेरी, क्या कर सकते हैं। मेरे को पता था भाई 155 तक जाती है R1 V3, R15 सॉरी, नॉट R1, मतलब V3 आपका 155 तक जाती है, कैपेबिलिटीज़ है, बट क्यों नहीं जा रही नहीं पता। तो क्या ही कर सकते हैं, मेरे से तो 143.5 ही उठी है, तो ठीक है। और कोई V3 ओनर्स अगर ये वीडियो देख रहे हो तो काइंडली कमेंट करो अपना टॉप स्पीड कि कितना है नहीं है। तो चलिए व्लॉग आज का यहीं एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। और कोई हो कि अपना बाइक रिव्यू करवाना है तो काइंडली मेरे इंस्टाग्राम चैनल पे, मतलब चैनल पे बोल रहा हूँ, इंस्टाग्राम आईडी पे टेक्स्ट कर देना The 5 Like Kid 19, बस वहाँ पर टेक्स्ट कर देना, मैं आपसे कांटेक्ट कर लूँगा। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। राइड सेफ, राइड हार्ड, बाय बाय।